कि मैं राज खुद से रखे कहीं, मैं राज खुद से रखे कहीं, धोखा तो उससे यूं करता हूं। उस रात बड़ा था जुल्म हुआ शायद कहने में डरता हूं। मैंने सुनी थी वो चीखें जो सारी नगरी में गूंजी थी, जब जब शहर के हर कोने में छुपती लाशें जो रहती घर घर। फिर एक कहीं आवाज आई, मुझे लगा कि तू बच जाएगी अब। वो बैठ निकल के कोने से और देख रहे तमाशा, तब ये आंख खुदा तुम नोच लो इनकी, इसको अनदेखा करते हैं। ये कहते खुद को मर्द हैं साले, ये नीच बलात्कार करते हैं। कि वो रात बड़ी ही काली थी, वो रात बड़ी ही काली थी, बस बड़बड़ता ही वाली थी। कुछ वैशी कुत्तों ने उस दिन ऐसा करने की ठानी थी कि बहक गए हैं हम यारों, अब तो बस एक उपाय दिखे कि जो मिल जाए एक भी नारी दे उसका एक बार चखें। जब हाथ पड़े और रोजों पर और झपट रहा था नितंबों पर, वो सांप सरीसा रेंग रहा था वैशी उसकी जांघों पर। जब कमर वो पकड़े हाथों से और केश खींचता जोरों से, और बीच चौराहे लटका देता टूटे बिखरे देखो तब। फिर तेल डाल के माटी का माचिस की काड़ी फेंक चला, और हम जैसे ही चुपते अब तक आतंक का एक दौर चला। हाँ भौंक रहा था सन्नाटा, हाँ छीक रही थी रुखसाना, हाँ गंदली पीली रात में उस दिन बहुत हुआ था हंगामा। जब भाई हमारा कोई उसको वहां बचाने पहुंचा था, दिल्ली याद करिए, जब भाई हमारा कोई उसको वहां बचाने पहुंचा था, वो खून से लथपथ टूटा बेशक बेबस अस्पताल पहुंचा था। जब शहर के सूरज के उगने में कुछ घंटे ही बाकी थे, वो भाई हमारा छोड़ गया, क्या हम जैसे ही पापी थे। तो अब जो है कि कृष्ण जी आ गए, द्रौपदी जी को बचा लिया, अब बचाने वाला कोई नहीं, कृपया अपनी सुरक्षा खुद करें, हम पीछे नहीं हटेंगे। पर मैं लड़कियों से कहना चाहूंगा कि आप क्या कर सकते हैं, कि पहले एक फिर दो हो गए, पहले एक फिर दो हो गए, मैंने सुना है अब कई और हो गए, कल उजड़ा था एक कदामन, आज एक इससे 100 हो गए। रोज रोज इन अखबारों में खून सना मैं पाता हूं, मैं टूट चुका हूं सुन सुन के, और बेबस खुद को पाता हूं कि राह चलती को, कि राह चलती को एक बार नहीं हर बार बचाने जाऊंगा। जो हुए हैं अगर मैं दानव यारों, उनसे कैसे बचाऊंगा। तब कहता हूं कि सुनो द्रौपदी चुप मत बैठो, आज उठाओ बाण जरा, प्रत्यंचा गांडीव चढ़ाओ, छाती भेदो आज जरा। अरे कलयुग है वो बहन सुनो, अरे अब माधव ना आएंगे, ये समय नहीं है, सही मैं कह दूं अब राघव ना आएंगे। अरे खुद काली अवतार धरो और रक्त की तुम बरसात करो, जो छुए जो कोई तिनका बर भी हाथ काट हुंकार भरो। अरे आग भरो तुम जुबान में अपनी, राख करो उन दानव को, और उठा तलवार और देख डारो और चीर फाड़ दो रावण को। अब ये लड़कों के लिए, ये सब लड़कों के लिए, प्लीज सुनना ध्यान से, जो बदतमीज है उनके लिए भी और जो हम जैसे उनके लिए भी, कि अब फिर देखो कोई नारी कोई यूं छोटे छोटे वस्त्रों में, ये नजर तुम्हारी झुकना जाए सोच गिरा दो गड्ढों में। जब शाम अकेले मदिरा संग वो भाव दिलों में आ जाए, इस देखो अपने आग लगा लो, अंश भी तुम में रहना जाए। अब एक नहीं सब साथ कहो कि गलत काम ना आज से हो, अरे हम जैसे हैं जिंदा, जब तक जिंदा बस ये खाब रखो, कि अब फिर ऐसी एक भी नारी ऐसे मारी जाएगी, मैं कह देता हूं सुन लो यारों फिर शाम मत आ जाएगी। हम वैसे बड़े ही सभ्य हैं, किंतु धीरज की ना जांच करो, पर अब जो कुछ ऐसा अगर होगा जुलूस नहीं निकलेंगे भैया, इसी बात को याद रखो। हाँ वो दोषी को आज नहीं तो कल डालेंगे सलाखों में, हाँ वो दोषी को आज नहीं तो कल डालेंगे सलाखों में, पर इसके पहले मार मार के हलक सुखा दो रातों में। हाँ गलत है ये मालूम मुझे, नहीं हक देता कानून मुझे, पर एक अदद तो ये सोचो कि बर्बरता क्या सही थी है। हाँ न्याय मिलेगा जानता हूं, पर इतनी प्रतीक्षा सही है ये। अरे रोज रोज इन हत्यारों को भोजन सारा देते रहे, ये देवभोगी को कब तक हम यूं एक कमरे में बैठे रहे। व्यक्ति बदल सकता है किंतु सोच को कैसे बदलोगे, जो हुआ है ऐसा राम तुम उसको राम में कैसे बदलोगे। तो ये आखिरी पैराग्राफ की हम लोग क्या कर सकते हैं, कि जब भी फिर इतिहास के पन्ने कलयुग लिख के जाएंगे, तुम करो आज कुछ ऐसा कि वो तुम्हें भूल ना पाएंगे। तय करना है एक उदाहरण, इनकलाब फिर आएगा और आर्यवर्त की इस धरती पर राम राज्य फिर आएगा। फिर देखो इन गलियों में हर रात दिवाली आएगी, हर भोर मोहब्बत संग अपने होली के रंगी लाएगी, हर मंदिर मस्जिद चैन से अपनी दुआ सलाम कबूलेगा, कोई कोर्ट कचहरी में सुनने ऐसे मसले ना पहुंचेगा। हर बेटी बहने शीश उठाए चल देंगी सम्मानों से, हर भोर भरेगी सपनों से, हर आंख भरी अरमानों से, हर युग में अपना नाम तुमने परचम पर लहराया है, हर यज्ञ में तुमने दानव को रणचंडी रूप दिखाया है,
तुम याद रखो किस कुल की ओर किस देवी का अंश हो तुम, माँ काली का एक रूप हो तुम और मणिकर्णिका का वंश हो तुम। और सिर्फ दो लाइन जो मेरे को लगता है कि क्या करना चाहिए, मैं ये कहता हूँ कि मौन पड़ी हर सांसों को बस यही बात अब सिखला दो, मौन पड़ी हर सांस को बस यही बात अब सिखला दो, हर ऐसे दोषी को बस अब लाल किले पर लटका दो। थैंक यू।